هلا اجا الزعيم العظيم चलो यार, बहुत दिन हो गए अब्दुल्ला को कॉल किए हुए। देखता हूँ क्या कर रहे हैं आजकल। ये क्या अजीब सी कॉलर ट्यून है। चलो एक बार और ट्राई करते हैं यार। फ़ोन ही ख़राब है ये, मैं दूसरे फ़ोन से करता हूँ। किसका फ़ोन है ये साला फ़ोन सी ख़राब है। अच्छा हुआ इसका कॉल आ गया, मुझे बहुत अर्जेंट काम था इससे। हेलो हेलो, हाँ सुन। हाँ बोल। साले फोन क्यों काट रहे? अरे यार मैं काट नहीं रहा था, सुबह से चीकों वाले कॉलर ट्यून ने मुझे इतना परेशान करके रखा है ना, मैं पागल हो गया हूँ। अबे नहीं, मेरी तबीयत सुबह से मेरी तबीयत इतनी खराब है, अब भी छींके आ रही है मेरी। अच्छा तो साले वो तेरी आवाज़ थी। अरे तो कॉल उठाकर हेलो करने चाहिए ना, तू कॉल उठाकर छींकने लग जाता है तो बंदा क्या समझे कि कॉलर ट्यून है। अच्छा वो रुक, मुझे तुझसे ज़रूरी बात करनी थी। मुझे तेरे से बात ही नहीं करनी है, मुझे तेरे से डर लगने लगा है। ठीक है बाय, फ़ोन रख अब।